औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हिचकियों की वजूहात के हवाले से और इसके क्या इलाज हैं। वीडियो शुरू करने से पहले सभी मामून नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा लें ताकि मज़ीद अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचते रहें। बिना वक्त ज़ाया किए चलिए चलते हैं आज के हमारे टॉपिक की जानिब। आज मैं आपको सबसे पहले इसकी 4 बड़ी वजूहात के हवाले से बताऊंगा। नंबर 1, खाना तेज़ी से खाने की वजह से भी ये मर्ज़ होता है, क्योंकि जब हम खाना तेज़ी से खाते हैं तो हमारे मैदे में बड़े बड़े लुक़मे पहुंच जाते हैं जो हिचकियों का बायस बनते हैं। इसके अलावा यानी कि अगर हम खाना आहिस्ता आहिस्ता खाएं और मुकम्मल तरह चबा कर खाएंगे तो इससे इस मर्ज़ से निजात हासिल होगी। नंबर 2, तंबाकू नोशी भी हिचकियों की एक बहुत बड़ी वजह है। नंबर 3, तिब्बी माहिरीन के मुताबिक जज्बाती तनाव या ज़्यादा जोशो खरोश भी हिचकियों का बायस बनता है। जब ऐसा होता है तो जिस्म के अंदर रोनमा होने वाली तब्दीलियों की वजह से दिल तेज़ी से धड़कना शुरू कर देता है। नंबर 4, अगर इंसान कोई अक्सर ये मर्ज़ रहता हो तो इसकी वजह इंसान के मैदे में ख़राबी भी हो सकती है। अब बात करते हैं इसके फ़ौरी इलाज के हवाले से। आज मैं आपको 4 ही इलाज बताऊंगा, आप इनसे फ़ौरी तौर पर फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। नंबर 1, जब आपको हिचकियाँ लगी हों तो आप फ़ौरन 1 गिलास पानी का पी लें। पानी का 1 गिलास पीने से आपको इंशाल्लाह इससे फ़ौरी निजात मिलेगी। अगर इससे आराम ना आए तो चलिए चलते हैं आज के हमारे दूसरे नुस्खे की तरफ। आपने सिर्फ 1 लौंग खा लेना है। लौंग खाने से भी आपकी हिचकियाँ फ़ौरी तौर पर रुक जाएंगी। नंबर 3, अगर आपको हिचकियाँ हैं तो आपने 1 सिरके का चम्मच पी लेना है, जिसकी वजह से भी आपकी हिचकियाँ रुक जाएंगी। नंबर 4, हिचकियों वाले आदमी को चाहिए कि 1 चम्मच चीनी का खा ले, इससे भी इंसान की हिचकियाँ रुक जाती हैं। इसकी वजह यह है कि जब चीनी हमारे मैदे में जाती है तो जो हमारे मैदे के टिश्यू होते हैं वो अपनी असली हालत में आना शुरू हो जाते हैं और रीसेट हो जाते हैं। इसकी वजह से हिचकियाँ रुक जाती हैं और इंसान को मुकम्मल तौर पर सुकून मिल जाता है। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। खुदा हाफिज़।